हेलो, मैं हूँ रेखा यादव और आप देख रहे हैं बोल्ड स्काई। आजकल अधिकतर घरों में लोग माइक्रोवेव का इस्तेमाल करते हैं और इसका इस्तेमाल दिन पर दिन बढ़ते ही जा रहा है क्योंकि यह झटपट खाना बना देता है। और आजकल हम में से किसी के पास इतना वक्त ही नहीं होता कि खाना बनाना तो दूर, हम खाना को गर्म भी कर पाएं। लेकिन क्या आपको पता है कि हम जिस माइक्रोवेव में अपना खाना गर्म कर रहे हैं वो हमें कितनी सारी बीमारियां दे सकता है? नहीं तो हम बताते हैं। कैंसर जैसी खतरनाक बीमारी को न्योता देता है माइक्रोवेव। जी हाँ, इससे जो रेज निकलती है उससे आपको कैंसर जैसी बीमारी हो सकती है। अगर आप दूध या किसी अनाज को माइक्रोवेव में गर्म कर कर खाते हैं तो यह उसको अमीनो एसिड में बदल देता है जो कि कैंसर पैदा करता है। साथ ही माइक्रोवेव में नॉनवेज बनाने से भी इसमें कैंसर होने का खतरा रहता है। अगर आप रोज इसमें खाना गर्म करके या पका कर खा रहे हैं तो समझ जाएं कि ये आपके शरीर के लिए बहुत ही घातक साबित हो सकता है। साथ ही इसमें फ्री रेडिकल्स पाए जाते हैं जो महिला और पुरुष के हार्मोन्स पर बुरा प्रभाव डालते हैं। अगर आपका बच्चा छोटा है और आप उसका खाना भी माइक्रोवेव में गर्म कर रही हैं या पका रही हैं, तो आप अपने बच्चे की सेहत के साथ खिलवाड़ कर रही हैं। जी हाँ, माइक्रोवेव में पका खाना बच्चे के सेहत के लिए हानिकारक है। यह उसके गुर्दे को भी खराब कर सकता है। माइक्रोवेव में खाना गर्म करके खाने से उसके पोषक तत्व खत्म हो जाते हैं, इसलिए माइक्रोवेव में खाना गर्म करने से बचें। माइक्रोवेव में खाना पकाकर खाने से विटामिन B12 की कमी हो जाती है और ऐसे में ये होने वाली माँ के दूध को भी कम कर देता है। ऐसे में गर्भवती महिलाएं माइक्रोवेव में खाना गर्म करके खाने से दूर रहे ताकि इससे उनकी और उनके होने वाले बच्चे की हेल्थ सही रहे और होने वाले बच्चे को किसी भी तरह की कोई घातक बीमारी ना हो। माइक्रोवेव के तापमान से खाद्य पदार्थों के सारे प्रोटीन, विटामिन और खनिज खत्म हो जाते हैं। साथ ही इस बात का भी खास ख्याल रखें कि अगर आप माइक्रोवेव में प्लास्टिक के बर्तन में खाना पकाकर गर्म कर रहे हैं तो ऐसा कभी भी ना करें, क्योंकि माइक्रोवेव के तापमान से प्लास्टिक के बर्तन विषैले पदार्थ छोड़ते हैं जिससे कई तरह के घातक बीमारी होने की संभावना बनी रहती है। साथ ही ये हमारे दिमाग पर भी असर डालती है जिससे मेमोरी लॉस की भी संभावनाएं बढ़ जाती हैं। क्या आपको पता है कि एक समय पर माइक्रोवेव पर बैन लग चुका है? जी हाँ, आपको बता दें कि रूस के कुछ वैज्ञानिकों ने एक शोध में पाया था कि माइक्रोवेव में खाना बनाने से इसका असर हमारे हेल्थ पर पड़ता है, जिसके बाद 1976 में माइक्रोवेव पर प्रतिबंध लगा दिया गया था, लेकिन बाद में इसे हटा लिया गया। ये तो माइक्रोवेव के नुकसान है, लेकिन इसके कुछ बचाव भी हैं, जिसका ख्याल अगर हम रखें तो माइक्रोवेव के दुष्प्रभाव से बच सकते हैं। जैसे पूरा खाना पकाने के बजाय सिर्फ खाना गर्म करने के लिए ही माइक्रोवेव का इस्तेमाल करें। इस्तेमाल करते हुए दूरी बनाए रखें क्योंकि इसकी वेव 12 सेंटीमीटर तक ही पहुंचती हैं। खाना गर्म करते हुए बार बार माइक्रोवेव को ना खोलें क्योंकि इसके वेव सीधे बॉडी पर असर डालते हैं। ओवन पुराना होने पर रेडिएशन मीटर से नियमित जांच कराएं कि रेडिएशन ज्यादा तो नहीं हो रहा। अगर ज्यादा है तो तुरंत अपना माइक्रोवेव या ओवन बदल लें। अगर आप ओवन में अपने बच्चे के लिए खाना पका रहे हैं तो उसे 5 मिनट से ज्यादा ना रखें। तो ये कुछ ऐसे बचाव हैं जिसका अगर हम ख्याल रखें तो माइक्रोवेव के दुष्प्रभाव से बच सकते हैं। उम्मीद है आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। ऐसी ही जानकारी के लिए जुड़े रहिए बोल्ड स्काई के साथ और हमें लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिए।